थोड़ा करो करेंगे सेंटर रख ला ना हो भाई ना छेड़ता तू ला के अपना सीधी कर साफ भी निकली ना स्टॉक लगा दे ओके बस ठीक है ये होना है पहले था जो फ्रीजर फुल तक ठीक है चला था और कार पड़ा कुछ नहीं है थोड़ा है आगे हिट दे ली ना आगे हिट दे ली ये हाथ में फाड़ नहीं होना चल बस तो शायद आ जाए ये तो कोई पीस खा लिया फला पता नहीं
स्टॉप कर दें एक बारी अल्लाह पासा भैन चौधरी पैसे चले बंद कर लो ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਇਹਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਫੜ ਲਾ ਬਾਈ ਇੱਦਾਂ ਰੱਖਣਾ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਆਈਲੈਂਡ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਇਹ ਕੰਮ ਛਾਪਰ ਤੇ ਫਾੜ ਕੇ ਰੱਖ ਫਟਾਫਟ ਤਿਆਰ ਰੱਖ ਉਹਦੇ ਛਾਪਰ ਪਾ ਕੇ ਪਰ ਹਟ ਜਾ ਛਾਪਰ ਫੜ ਉੱਤੇ ਆਂਦਾ ਸਾਰੇ ਦੇ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ अपने नाल चिमड़ा ਉਹ ਚਿੰਬਲ ਲੈਣ ਦੇ ਯਾਰ ਪਾ ਦੇ ਛਾਪਰ ਪਾ ਦੇ ਛਾਪਰ ਚੜ ਜਾ ਕਰ ਕੇ चल चुप दे छापना अच्छा हो है छापना अच्छा हो छापना नीचे हो गया बहुता सीगा ये तो आज का प्लेट ना काट देंगे अपन ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा सी बेहतरीन हो गया का ओके ड्रिल मशीन फड़ वीद वाली ज़ाहरी गल हुण ओही फड़नी जवेद साहब ही अच्छे लगे
फड़ा दिए नहीं बाबा कितना बड़ा बनी जाती फिर है बनी जाती मैं कोई गल बाबा बिच पा दे तो गल्ला ब्रेक पिना मोटियां कि चक्कर है अगे भी तो इन्हें लाइया सी इसे बार में नहीं मैनू नहीं लगता यही बार मास अपना पिना भी उतो इन्हें पाया मोटियां हो गई फिर ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਮੋਟੀਆਂ ਬਰੀਕ ਬਰੀਕ ਲਾਉਣੀ ਪੈਣੀ ਫਿਰ ਹੈ ਬਰੀਕ ਲਾਉਣੀ ਪੈਣੀ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਣੀ ਕਰਮ ਨਾ ਕਰ छोटे साइकिल थोड़ा तो करके काट ना इतो करके काट दे किसी ने फिटिंग ही सही नहीं की है मतलब पिछों पैपा की रिएक्शन अच्छे तरीके नहीं बनाई हैगी फिल्टर लंबा इतना ला सकते ना टाइप आ
रोजा तो नहीं लग जूगा। नहीं नहीं रोजा कितने लग शाम तो कर सारे दम सीधा मुंह तो जा गया उठना नहीं है पुस्तका के फाड़ के प्लाट करके टकरा है बस। ओके छड़ दे एनो क्लास ला एन तक ना है तो दिखा दिए ना वो दिखाया रहा थोड़ा पीछे करें बात करो ओके नहीं हो गया है बराबर वो तो एक मान ठीक है चले ले हेलो आगे
ये हो गया भाई अपनी काफी भी होती है ना। इतने काट रहा है कितने नहीं पता ऐसे खाने छड़ देना बहुत बड़े पंडा छड़ देना कहाँ बात है बोले ओके ब्रेक ला दो भाजी स्टॉप ही कर दे बस ठीक है ना।